सर्दी और बारिश के मौसम में अक्सर जब हमारी बॉडी का अगर स्टेमिना या इम्यूनिटी कमज़ोर होती है तो हमको उस मौसम की से प्रभावित होकर हमें कुछ शरीर को बीमारियां छोटी छोटी लग जाती हैं, जिनमें से एक जुकाम भी है। इस जुकाम का या कुछ और हमारे शरीर के अंदर कब्ज रहती है, इनको ठीक कैसे करें। हमारे किचन के अंदर मसालों के अंदर एक ऐसा मसाला है जिसको हम काली मिर्च कहते हैं। काली मिर्च एंटीबायोटिक है, इसका बहुत अच्छा फायदा होता है, बट इसको अलग अलग जब हमको छोटी छोटी कोई बीमारी हो तो उसका अलग से प्रभाव लेने से उसका असर ठीक हो जाता है। अगर हमको कब्ज है जो सबसे बड़ी हमारी बीमारियों का घर हो जाता है, कब्ज से ही शरीर के अंदर कई प्रकार की बीमारियां पैदा होती हैं। उन पे कंट्रोल करने के लिए गुनगुने पानी के अंदर एक नींबू का रस डालें और काली मिर्च का पाउडर बना के और सेंधा नमक खाना खाने के आधा घंटे बाद 1 कप इसका प्रयोग किया करें। इससे हमारी गैस शरीर में नहीं बनेगी और कब्ज की समस्या भी कम हो जाएगी। सिर्फ यही नहीं, अगर हमारा शरीर भारी हो गया है, मोटे हो गए हैं, हमारी कैलोरी ज़्यादा बढ़ गई है और हम कुछ ऐसा पदार्थ खाते हैं जिससे कैलोरीज हमारी बढ़ती चली जा रही हैं, उसको भी ख़त्म करने का यही तरीका है। इसी का गुनगुना पानी जैसा अभी मैंने बताया उसका प्रयोग करते रहेंगे दिन में 2 बार, दोपहर के खाने के बाद और रात को खाने के बाद, तो हमारा बॉडी की जो फैट है कम होने लग जाएगी, जो आज अक्सर लोगों के इस चीज़ों से प्रभावित हैं और परेशान भी हैं। सर्दी या बारिश के अंदर हमको मौसम के बदलने से या गीले होने से जुकाम लग जाता है। इस जुकाम का जो बचाव है, दूध के अंदर थोड़ा गुड़ डाल दें और काली मिर्च का पाउडर डालें, थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर डाल दें। अगर दालचीनी का पाउडर नहीं है तो दालचीनी को छोटे छोटे टुकड़े उसमें करके डाल दें। फिर इन सबको छान के रात को सोते समय ये दूध पी लें, बहुत अच्छा काम करता है। कई लोगों की अपनी इम्यूनिटी बॉडी की कमज़ोर होती है, उनकी शारीरिक क्षमता भी कमज़ोर होती है। उनको दिन में 2 बार या 3 बार 2 काली मिर्च और थोड़ी सी मिश्री को मिला के मुंह में रखें, चूसते रहें और उनकी बॉडी के अंदर एंटीबायोटिक का जितने कोई प्रभावित हैं अंग हैं, कोई बीमारी है तो एंटीबायोटिक ये इलाज करेगी और उस बीमारियों से बचाव हो जाएगा। ये छोटी सी काली मिर्च हमें कितनी तरह की बीमारियों से बचा सकती है, ये हमें जब ज्ञान हो जाए तो हम अपने शरीर को स्वस्थ रखने में सक्षम हो जाते हैं और हम स्वस्थ होकर, चाहे हम बच्चे हैं तो खेल कूद कर सकते हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं तो पढ़ाई कर सकते हैं, नौकरी करने वाले हैं तो नौकरी पे जाएंगे, बिजनेस करेंगे, और बड़ी उम्र के अगर हैं तो हम अपने शरीर को ठीक तरीके से चला रहे हैं, स्वस्थ होकर काम कर रहे हैं। ये छोटी सी काली मिर्च बहुत फ़ायदेमंद है और इसी का प्रयोग अगर हम समय समय पर करते रहें तो हमें कई प्रकार की बीमारियों से राहत मिल जाती है। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी, आप इसे शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और बेल आइकॉन पे बटन दबा देंगे ताकि आने वाले वीडियो आप तक शीघ्र